आप देख रहे हैं झारखंड न्यूज एक्सप्रेस। मुबारक अंसारी सोशल मोबिलाइजर चानो ब्लॉक का है और स्वच्छता के कार्य में है। आज लगभग ये पूरी जिंदगी पूरे वर्ष इसी पे लगाए हैं कि आज कहीं पे अगर कुत्ता भी मरा हुआ है तो उसको इसलिए किनारे करके मिट्टी में दबा देते हैं ताकि उससे वायु दूषित न हो, लोग परेशान न हो, कि ताकि इसको देख करके लोग दूसरे कोई भी करने वाले हो जाए। इसके लिए खुद ही आपने कुर्बानी देते हैं कि ताकि दूसरे कोई कम से कम इससे देख करके और उसको दफन कर दे।